हेलो दोस्तों, आप कैसे हो? उम्मीद है आप बहुत ही बढ़िया होंगे। पहले हमने वीडियो बनाया था कि उस कुएं के अंदर दो कबूतर रहते हैं, पर आज मैं एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। उन दोनों कबूतर का नहीं है, एक दूसरे पक्षी का है जो अलग ही प्रकार का है। मैं आपको बताऊँगा। उसी ट्रांसफार्मर के ऊपर ही बैठा हुआ है। ये देखिए, ये कबूतर है या कौन सा जानवर है। थोड़ा ब्लैक है और थोड़ा वाइट है। कबूतर तो नहीं दिख रहा है, पता नहीं ये कौन सा जानवर है। अगर आप भी पहचानते हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं कि ये कौन सा जानवर है। मैं कब से वहाँ पर बैठा हुआ था, पर कुएं के पास में वहाँ पर, तो मुझे दिखा ये आज कबूतर नहीं दिखा। आज ये दूसरा कोई जानवर दिखा मेरे को, पक्षी दिखा। ये देखो उड़ गया है। उड़कर पता नहीं फिर वहीं पर दूसरे पोल पर जाकर बैठ गया। वहाँ धूप है, मैं आपको बता नहीं सकता। वो वहाँ पर बैठ गया है। अब पता नहीं ये कौन सा जानवर, आप कमेंट में ज़रूर बताएं। पर हमें जो कबूतर जो उस कुएं के अंदर दिख रहे हैं, मैं कुएं के पास गया नहीं, अब जाकर देखूंगा वहाँ पर कबूतर है या नहीं। तो मैं कुएं के पास ही जा रहा हूँ, देखता हूँ कबूतर है या नहीं अंदर। अब तो हम कुएं की मोटर भी नहीं चालू करते क्योंकि पानी बहुत ही कम बचा हुआ है, सिर्फ नीचे नीचे ही। कुएं के अंदर ऐसा तो कोई दिख नहीं रहा है। मुझे लगता है उस केसिन के अंदर ही होंगे दोनों कबूतर। शायद अब वो दोनों कबूतर इस कुएं के अंदर नहीं रहते हैं। उन्होंने अपना आशियाना कहीं और बना लिया है। ठीक है, अगर अगली बार वो दिखेंगे तो हमें तुरंत वीडियो बनाएंगे। इसके लिए आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, कमेंट भी ज़रूर करें कि आप कहाँ से हो और कहाँ से वीडियो देख रहे हो।